हेलो गाइस, आज हमारा पास आया है 200 सीसी एक्सट्रीम बाइक। इस बाइक का दिक्कत है इंजन लेके, तो इंजन का क्या साउंड है आप लोग के साथ शेयर करूंगा। तो अभी हम लोग स्टार्ट करूंगा। स्टार्ट करने के बाद आप लोग को साथ शेयर करूंगा क्या नॉइस है और क्या दिक्कत है इसके इंजन में। और ज्यादा करके गट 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 आवाज कर रहा है, तो इसलिए हमारा पास आया है। तो हम लोग इधर स्टार्ट करेंगे। पहले हम लोग स्टार्ट करता हूँ। स्टार्ट भी हो गया गाइस, तो आप लोग देख ही सकते हो इधर। क्लास साइड पहले हम लोग खोल लेता हूँ और इसका क्या दिक्कत है आप लोग के साथ शेयर करूंगा। तो हमको लगता है इसका अंदर क्रैंक का दिक्कत है, तो अभी खोलूंगा। खोलने के बाद आप लोग को दिखाऊंगा। क्रैंक का भी दिक्कत हो सकता है, और इधर इधर एक बैलेंसर भी होता है क्रैंक के पास में, तो वो बैलेंसर भी दिक्कत हो सकता है। इस बाइक का हम लोग खुल चुका हूँ, और इधर खुला हूँ इसलिए गट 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 करके आवाज कर रहा है, इसलिए। तो हम लोग एपीएम खराब हो चुका है, इसलिए हम लोग खुला हूँ। तो एपीएम चेंज करने के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आप लोग देख ही सकते हो एपीएम एपीएम की वजह से इंजन का साउंड घर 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 आवाज कर रहा था, इसलिए ऐसा प्रॉब्लम हो रहा था। तो हम लोग इस पीनियम को लगाऊंगा, और पीनियम लगाने के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा जरूर। तो आप लोग देख ही सकते हो ये पीनियम, और ये इसका पार्ट नंबर है। ये इसका पार्ट नंबर है और ये पीनियम है। फाइनली गाइस हम लोग फिटिंग कर दिया हूँ। गियर पिनियम और बैलेंसर पिनियम सब कुछ अच्छे से फिटिंग कर दिया हूँ। क्लच की भी फिटिंग कर दिया हूँ। तो हम लोग एक क्लास साइड को फिटिंग करने के बाद आप लोग को दिखाऊंगा स्टार्ट करके साउंड अच्छा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो हम लोग एक क्लास साइड फिटिंग कर लेता हूँ। फिटिंग करने के बाद आप लोग को मिलता हूँ। वीडियो को स्किप मत कीजिए। अच्छा करके फिटिंग कर दिया हूँ, आप लोग को दिखाऊंगा गाड़ी स्टार्ट करने के बाद क्या साउंड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो इधर चाबी की को ऑन किया हूँ, ऑन करने के बाद स्टार्ट करूंगा। तो आप लोग देख ही सकते हो ऐसा करके हम लोग आइडल पे कुछ नहीं साउंड है, पहले से साउंड नहीं था आइडल पे। जब भी हम लोग एक्सेलेटर खींचूंगा तभी गट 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 करके आवाज कर रहा था। तो आप लोग के साथ शेयर करूंगा एक्सेलेटर खींचे। तो इधर देखिए गाइस, हम लोग एक्सेलेटर खींच रहा हूँ। तो अभी कोई भी साउंड नहीं है, अभी झकास हो गया है इंजन का नॉइस। तो अभी अच्छा है। तो ये चीज हम लोग को खरीदने के लिए बाद 15 दिन बाद पाया हूँ, तो इसलिए हम लोग 15 दिन बाद ये वीडियो कर रहा हूँ फिर से। तो आप लोग ये गाड़ी जब भी लिएगा आप लोग, तो तभी सोच समझ के लेना है। तो ये गाड़ी का पार्ट्स मिलने का दिक्कत हो रहा है। तो ये वीडियो इतना ही। नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना, और ये वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक दीजिएगा।